दो लकड़हारे थे। पहला दिन रात मेहनत करता, फिर भी सिर्फ 2 पेड़ काट पाता, पर दूसरा सिर्फ 4 घंटे काम करता और 10 पेड़ काट देता। पहले ने गुस्से में पूछा, मैं इतनी मेहनत करता हूं, फिर भी तुम मुझसे आगे कैसे? दूसरे ने मुस्कुराकर कहा, जब तुम पेड़ काट रहे थे, तब मैं अपनी आरी की धार तेज कर रहा था। हमारी जिंदगी भी ऐसी ही है। सिर्फ पागलों की तरह मेहनत मत करो, अपनी स्किल्स की धार तेज करो, अपनी बुद्धि और हुनर पर काम करो। क्या आप भी अपनी स्किल्स पर काम कर रहे हैं? कमेंट में यस लिखें और ए प्ले जोन को सब्सक्राइब करें।